तो हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम दिलीप है। मेरे एलबीएस टेक्निकल चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि जो होम होम थिएटर होता है उसे किस प्रकार से रिपेयरिंग करते हैं। यानी कि होम थिएटर है, उसकी जो वायर है वो चूहों ने कतर दी है। यानी कि होम थिएटर है वो ब्लूटूथ होम थिएटर है, और उसमें जो वॉल्यूम की वायर होती हैं दोनों वो भी यानी कि चूहों ने कतर दी है। यानी कि ये पूरा ही होम थिएटर है जो हमारा वायर पूरा ही यानी खराब है। उसके जो वायर होती हैं वो चूहों ने काट दी है, उसकी जो वायर कनेक्शन करनी है। तो आइए आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि जो वॉल्यूम के कनेक्शन होते हैं बेस और ट्रेबल के किस प्रकार से करते हैं, और ब्लूटूथ के जो कनेक्शन होते हैं होम थिएटर मदरबोर्ड में किस प्रकार करते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि जो ब्लूटूथ होम थिएटर होता है उससे किस प्रकार से रिपेयरिंग करते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारे पास भी जो होम थिएटर है वो ब्लूटूथ वाला होम थिएटर है, यानी कि उसमें सबवूफर का जो पावर होता है वो है। फ्रेंड्स, चलिए इस वीडियो के माध्यम से हम बताएंगे कि जो होम थिएटर होता है उसे किस प्रकार से रिपेयर करते हैं। यानी कि आपके पास भी होम थिएटर है, अगर आपके पास भी यानी कि चूहों ने कटर दिया होम थिएटर यानी कि वायर आर, तो उसको किस प्रकार से ठीक करेंगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। चलिए वीडियो को शुरू देख करते सकते हैं। हो जो हमारा बूफर है यानी कि सोनी का बूफर है। देख सकते हो फ्रेंड्स इस प्रकार का यानी कि इसकी डिजाइनिंग है, बहुत अच्छी डिजाइनिंग है फ्रेंड्स। इसमें यानी कि हमारा जो बूफर था वो उल्टा रखा हुआ था और हमने सीधा कर लिया फ्रेंड्स। देख सकते हो फ्रेंड्स यानी कि सोनी का बूफर है, इसमें जो वॉल्यूम है और ब्लूटूथ पैनल बूफर है फ्रेंड्स। यानी कि सोनी कंपनी बहुत अच्छी कंपनी है फ्रेंड्स, ऐसी कुछ बात नहीं है। यानी कि सोनी कंपनी का अगर आप बूफर खरीदोगे तो यानी कि अच्छी क्वालिटी की चीज़ मिलेगी आपको। तो फ्रेंड्स चलिए इसको रिपेयरिंग करते हैं। यानी कि इसमें जो प्रॉब्लम है वही प्रॉब्लम है, चूहे ने इसकी जो वायर है पूरी कतर दी है फ्रेंड्स। इसमें ब्लूटूथ यानी कि पैनल है और वॉल्यूम पैनल है, दोनों पैनल है, देख सकते हो आप फ्रेंड्स। इसके कनेक्शन किस प्रकार से करेंगे हम इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे फ्रेंड्स। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना और सब्सक्राइब करना। चलिए फ्रेंड्स इसको खोल लेते हैं अच्छे से जल्दी तरीके से। इसको खोलने के बाद फ्रेंड्स हम आपको बताएंगे कि आगे क्या करना है आपको। फ्रेंड्स इसको हम फटाक देना खोल लेते, देख सकते फ्रेंड्स जो हमने वीडियो है ज़्यादा यानी फास्ट कर दिया। फास्ट करने के बाद फ्रेंड्स इसको हम खोल के आपको बताएंगे इसके भीतर क्या खराबी है। क्या इसके भीतर यानी कि 20-30 यानी कि ख़राब है, या कैपेसिटर ख़राब है, क्या ख़राब है, इनकी जो कनेक्ट यानी कैपेसिटर होता है फ्रेंड्स वो ख़राब है, कि इसकी वायर है चूहों ने हाथ कदम काट दिए हैं फ्रेंड्स। तो इनके इसको खोलने के बाद ही पता चलेगा आपको इसकी वायर है इसमें क्या प्रॉब्लम है फ्रेंड्स। तो चलिए हम लोग खोल लिया फ्रेंड्स, देख सकते हो आप फ्रेंड्स। इसको हम ऊपर की और उठाएंगे, इस तरीके से ये खुल जाएगा। जैसा तो फ्रेंड्स यानी कि इसका जो डायग्राम इस प्रकार से इसमें फ्रेंड्स यानी कि एक यानी कि वो 0 का जो ट्रांसफार्मर होता है वो भी लगा हुआ है इसमें, देख सकते हो। और जो छोटी किट होती है सब ऊपर वो भी लगा हुआ है फ्रेंड्स। यानी कि इसमें जो किट है वो बहुत छोटी है फ्रेंड्स, यानी कि तीन आरसी वाली फ्रेंड्स यानी कि इसमें किट लगी हुई है। चलिए इसको हम बता देते हैं किस प्रकार से पेंट करेंगे। देख सकते हो दोस्तों इसका जो वायर है, वायर जो हुए हैं जो चूहों ने हमारे जो वायर है वो भी यानी कि काट दिए हैं। यानी कि जो हमारा ग्राहक है उसने सही कहा था कि इसकी जो वायर है चूहों ने काट दिए थे। देख सकते हो फ्रेंड्स इसमें 0 ट्रांसफार्मर लगा हुआ है और इस प्रकार से इसके कुछ है। तो इसमें दोस्तों कुछ भी जला हुआ नहीं दिख रहा है हमको, यानी कि सब सही दिख रहा है, देख सकते हो आप भी फ्रेंड्स। यानी कि जो तार यहाँ पे दिख रहे हैं वॉल्यूम के तार फ्रेंड्स, और हमारी जो किट है फ्रेंड्स बिल्कुल सही है, देख सकते हो आप इस प्रकार से बिल्कुल सही है किट हमारी है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स। कुछ भी जला हुआ नहीं है फ्रेंड्स इसमें। यानी कि इसमें जो प्रॉब्लम है वो चूहे की ही प्रॉब्लम है, चूहे ने इसे तार यानी कि काट दिया फ्रेंड्स। तो देख सकते हो यानी कि इसकी जो कनेक्शन है वो किस प्रकार से करेंगे हम आपको बताएंगे। देख सकते हो इसमें यानी कि 20-30 आरसी यानी कि 3 आरसी लगी हुई फ्रेंड्स, एक 20 की आरसी है, 2 ट्रेवल की आरसी है फ्रेंड्स, और जो कैपेसिटर है इसमें 63 वोल्ट और 700 माइक्रोफैराड का है फ्रेंड्स। चलिए इसको हम कनेक्शन बताते हैं किस प्रकार से इसका कनेक्शन करते हैं। तो हमने यानी इस सबको खोल लिया है और आपको बताते हैं जो हम इसमें कनेक्शन करने वो किस प्रकार से करेंगे फ्रेंड्स। चलिए आपको इस वीडियो के माध्यम से बताते हैं। इतना करने के बाद फ्रेंड्स आप इसके बैक साइड में आ जाएंगे और आपको अच्छी तरीके से देख लीजिएगा जो हमारी किट है इस प्रकार से। चलिए आप इसके कनेक्शन करते हैं। तो फ्रेंड्स यानी कि हमने सब जोड़ लिया है, देख सकते हो आप ये जो तार हैं ये 7808 से यानी 7805 से जो तार खड़े हैं ये यानी कि 5 वोल्ट के हैं जो हमारे ब्लूटूथ में जाएंगे। तो हमने इसको यानी कि जोड़ दिया है, और जोड़ने के बाद फ्रेंड्स आपको क्या करना है, जोड़ने के बाद फ्रेंड्स आपको यानी कि ये 100 जो तार होते हैं वो इनके कनेक्शन करने हैं।
यानी जो सब ऊपर देख सकते हो यानी कि होता है। तो इसके कनेक्शन कैसे करते हैं चलिए वीडियो में बताते हैं। तो वीडियो पूरा फुल देखेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि जब आपको समझ में आएगा। फ्रेंड्स इसके तार को निकाल लेंगे, कुछ इस तरीके से देख सकते हो आप। इस तरीके से यानी कि तारों को निकाल लेंगे फ्रेंड्स। चलिए हम यानी कैमरा के जूम कर देते हैं, तो ये आपको समझ में आएगा कि कहाँ हमने 78 यानी कि 5 जो होता है हमने कहाँ पर जोड़ा हुआ है। चलिए बताते हैं आपको। फ्रेंड्स देख सकते हो यानी कि ये दोनों हैं जो 78 यानी कि 7805 के जो दोनों यानी कि सर निकल चुके हैं, यानी कि 5 वोल्ट हमारे ब्लूटूथ में जाएंगे। 5 वोल्ट यानी कि ये हमारे ब्लूटूथ में जाएंगे वो ऑन होगा। और जो सब ऊपर होता है ये तो इसके कनेक्शन दोस्तों हम यहाँ पे करेंगे, देख सकते हो। तो आप यहाँ से भी देख सकते हो फ्रेंड्स, इसकी जो कनेक्शन है यहाँ पे करना है। जो कैपिटल लगा हुआ है ये इसके बगल में करना है फ्रेंड्स, देख सकते हो। ये है जो सब ऊपर का है, यहाँ देख सकते हो ये 100 ऊपर का है। चलिए इसको हम मैंने इस पर भी टाँके रख लेते हैं। तो फ्रेंड्स आपको भी यहाँ पे टाँके को रख देना है। तो चलिए इस पर हम रखते हैं। तो फ्रेंड्स यानी कि इस पर हम टाँके को रख देते हैं, देखिएगा। पहले इसमें पेस्ट लगाएंगे, पेस्ट लगा के जो टाँका होता है हमारा मजबूत हो जाता है। चलिए इसे हम पेस्ट लगा लेते हैं। पहले हमने पेस्ट को लगा लिया है। पेस्ट को लगाने के बाद फ्रेंड्स आपको यानी कि जो वायर एडवांस वायर होते हैं उसे काट देना है। फ्रेंड्स हमने एडवांस वायर को काट दिया है। अब हम इसमें जो टाँके रखेंगे तो फ्रेंड्स चलिए इसमें हम रख लेते हैं टाँके। हमारा 100 ऊपर होता है फ्रेंड्स, इसके प्रकार टाइम रखें, देख सकते हो आप। यानी कि फ्रेंड्स एक यहाँ पे रखेंगे। फ्रेंड्स यानी कि एक टाँका रख लिया हमारा, एक और रह गया वो इस पर रखेंगे, इसके साइड वाले में। देख सकते हो फ्रेंड्स यानी कि हमारा टाँका ये भी रख चुका है। फ्रेंड्स हमने इसको ऊपर कनेक्शन कर दिए हैं, यानी कि अब आप समझाते हैं। यानी कि ये है हमारा यानी कि बेस लाइन है, एक लेवल लाइन है फ्रेंड्स, देख सकते हो। ये हमारा जो है बेस लाइन है जो हमारा वॉल्यूम पे जाएगा, ये वाला वॉल्यूम पे जाएगा। एक लेवल लाइन है फ्रेंड्स, ये इसका ग्राउंड है, इसके लेफ्ट और राइट है फ्रेंड्स, ये दोनों लेफ्ट राइट है। ये हमारा बीच वाला ग्राउंड है फ्रेंड्स, देख सकते हो आप। ये वाला ग्राउंड है और ये दोनों लेफ्ट राइट है, ये दोनों भी लेफ्ट राइट है। और फ्रेंड्स देख सकते हो कि हमारे यानी कि 0 12 0 की जो तार होती है 3 तार है, ये है 0, ये है 12, फ्रेंड्स 0 12 0 यानी कि हो चुके हैं। आप फ्रेंड्स देख सकते हो यानी कि ये वायर है, ये एंटीना का वायर है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। और ये वायर है फ्रेंड्स, ये हमारा ग्राउंड है। ग्राउंड हमने यहाँ से भी ले सकते हैं फ्रेंड्स, जैसे यहाँ से भी ले सकते हैं और यहाँ से भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये हमारे सब ऊपर के कनेक्शन है वो हो चुके हैं। इतना करने के बाद फ्रेंड्स इसको हम बंद कर देंगे और जो हमारे आगे कनेक्शन है वो हम आगे करेंगे। चलिए फ्रेंड्स इसको हम लगा लेते हैं। फ्रेंड्स लगाने से पहले तो यानी कि वायर होते हैं ये आगे साइड हम निकाल लेंगे। ये दोनों वायर हमारे यानी कि ये प्लस है, ये माइनस है, ये 5 वोल्ट का है जो हमारे यानी कि उसमें जाएगा ब्लूटूथ में। तो इसको हम निकाल लेते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं। फ्रेंड्स इन वायर को इस तरीके से आपको भी निकाल देना है। निकालने के बाद फ्रेंड्स चलिए आपको वॉल्यूम कनेक्शन को बता दें। तो ये जो हमारे वायर है इसको हमने इसमें डाल दिया है और इसको इस तरीके से लगा देंगे, देख सकते हो आप। जिस तरीके से बैठा हुआ था उस तरीके से उसको बैठा देंगे फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स इसको हम कस लेते हैं अच्छी तरीके से। इसको जो नट है इसमें अच्छी तरीके से कस लेंगे फ्रेंड्स। कसने के बाद हम इसका आगे कनेक्शन बताएंगे किस प्रकार से जो वॉल्यूम में कनेक्शन करते हैं और ब्लूटूथ पैनल में कनेक्शन करते हैं फ्रेंड्स। इसकी जो बैक साइड है
इसमें यानी कि 2 या 3 तार को यानी कि हमने जोड़ा है, सब ऊपर तार को जोड़ा है। और फ्रेंड्स जो हमारा 7805 आशी होती है उसमें भी हमने 2 तार को जोड़ा है फ्रेंड्स। तो यानी कि इतना करने के बाद फ्रेंड्स हमारे जो वॉल्यूम के तार थे वो हमारे जुड़े हुए हैं। इतना करने के बाद फ्रेंड्स उसकी बैक साइड को कस देंगे, और कसने के बाद फ्रेंड्स आगे का जो कनेक्शन है वॉल्यूम का किस प्रकार से करते हैं चलिए हम आपको बताएंगे। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लग रही हो तो फ्रेंड्स लाइक करना और सब्सक्राइब करना, क्योंकि इसी प्रकार से टेक्निकल वीडियो हम यूट्यूब पर लाते रहते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए इसको हम अच्छे तरीके से कस देते हैं। कसने के बाद हम आपको आगे की कनेक्शन बताएंगे जो किस प्रकार से किए जाते हैं। वॉल्यूम के कनेक्शन ग्राउंड पे कहाँ ग्राउंड लगाया जाता है और कहाँ लेफ्ट और राइट। चलिए फ्रेंड्स हम आपको आगे का वीडियो दिखाते हैं फ्रेंड्स।